सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल SN ब्लॉग्स कारवार। मैं अभी आ चुका हूँ बजाज शोरूम के पास, यहाँ पे सिरसी में। मेरे गाड़ी में मतलब वो छोटी सी प्रॉब्लम आ गई थी टोटल बॉडी का, मतलब ऑटो कट ऑफ हो रही थी। इंजन RPM लो डाउन होने के बाद ऑटो कट ऑफ हो रही थी। फिर मैंने शोरूम से पूछा कि वो बोल रहे थे अंडर वारंटी है तो लेके आओ, सेंसर सब अंडर वारंटी होती है, हम चेंज करके देंगे, आ जाओ। ओके, मैं कारवार शोरूम में दिखाया था, फिर भी वो लोग बोले आप सिरसी लेके जाओ, यहाँ पे नहीं होगा। ये है शोरूम, इसका इंटीरियर मैं अभी दिखा दूंगा और इसका सर्विस सेंटर है नीचे की तरफ। पहले मैं शोरूम आपको दिखा देता हूँ। शोरूम कारवार से बहुत अच्छा है यहाँ पे शोरूम। ये है यहाँ पे शोरूम की इंटीरियर, और दिवाली की कुछ ऑफर्स चल रही थी यहाँ पे। और इस तरफ है NS नहीं, सॉरी, N160 यहाँ पे खड़ी है, N160। और ये न्यू मॉडल 2023 मॉडल। और इस तरफ यहाँ पे टीवी भी लगाई हुई है एंटरटेनमेंट के लिए। फिर यहाँ पे ऑफिस लगती है मेरे को। यहाँ पे आंटी झाड़ू मार रही है। एवेंजर भी यहाँ पे मौजूद है, सिल्वर और ब्लैक कलर में और क्रोम फिनिश में। और क्या है, हाँ, डोमिनर मेरा मनपसंद है यार गाड़ी। ये लेने वाला था मैं, ये गाड़ी लेने वाला था, फिर फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई थोड़ा, इसलिए NS20 ले ली। यहाँ पे RS रेड कलर में, रेड और वाइट। और यहाँ पे ये NS 2023 मॉडल। ये है BS7 V20 पेट्रोल। और इसकी लुक आप देख सकते हो कैसा है। ये है शोरूम की इंटीरियर, ये बाहर की तरफ और ये अंदर की तरफ हम लोग देख सकते हैं। बहुत सारी गाड़ी यहाँ पे खड़े हैं और आप चाहे बुकिंग भी करके ले जा सकते हैं गाड़ी। स्टॉक में अवेलेबल है, NS भी अवेलेबल है स्टॉक में, और डोमिनर ग्रीन कलर में अवेलेबल है। और फिलहाल के लिए मैं अभी चलता हूँ सर्विस सेंटर पे। ये है कुछ इंटीरियर इनसाइड दिस शोरूम, और मैं लेके चला जाता हूँ सर्विस सेंटर पे। ये है यहाँ से इसके बाजू में एक KTM शोरूम में आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे गाड़ी अनलोड हो रहा है। ये KTM की सर्विस और ये KTM की शोरूम। फिलहाल हम जाते हैं अंदर की तरफ। मैं गाड़ी लगा दी है सर्विस के लिए। ये है सर्विस सेंटर की इंटीरियर। यहाँ पे बजाज की फैस सब मिलेगी। ये है ऑफिस, यहाँ पे चाय वाय पीने के लिए, बैठने के लिए ऑफिस। यहाँ पे भी टीवी लगाई हुई है एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये है बजाज के जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स। यहाँ पे सभी तरह की स्पेयर पार्ट्स मिल जाती है, जो कोई भी हो स्पेयर पार्ट्स सभी तरह की मिल जाती है। ये है सर्विस सेंटर। और ये जो आप टैंक देख सकते हैं, ये मेरी बाइक की टैंक है, यहाँ पे निकाला हुई है। ये है कुछ बजाज की सर्विस सेंटर अंदर की तरफ। और यहाँ पे सब क्लीनिंग करते हैं, ये इंजन वगैरह सब खोल रखा है। ये क्लच स्पीड मेरे को देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे क्लच स्पीड और इंजन सब खोल के यहाँ पे फुल रिप्लेस कर देते हैं लोग। और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, बहुत अच्छा यहाँ पे काम कर रहे हैं लोग, बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। मैं जब कारवार पे सर्विस करने के लिए गया था, वहाँ पे वो लोग ठीक से सर्विस नहीं कर पाते थे।
ने बोला कि वो थ्रॉटल सेंसर गया हुआ था और एयर फिल्टर भी थोड़ा जाम हो गई थी और क्लच केबल भी थोड़ा कटा हुआ था बीच में, और फिर रिप्लेस की डिस्क की ब्रेक पैड्स और आगे रिप्लेस की और पीछे की तरफ क्लीनिंग कर दी, और चेन भी अभी लुब्रिकेट पूरी तरह से हो रहा है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे क्लच केबल चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे बाइक का टैंक इंस्टॉल हो रही है। मेरे को लगता है यहाँ पे सब प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो चुका है। तो मैं यहाँ पे कुछ बातें करने के लिए यहाँ पे रुका हूँ, क्योंकि हाँ, उस सिरसी में बजाज शोरूम में बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है। मतलब जो वो विनय ब्रदर ने बहुत अच्छा काम करके दिया है बाइक में, और थ्रॉटल बॉडी वगैरह बहुत अच्छी तरह से चेंज करके दी है। ना कोई स्क्रैच आए कहीं पर भी, और ना कोई डेंट्स वगैरह कुछ भी नहीं पड़ा है। बहुत अच्छी तरह से काम करके दिया है। थैंक यू फॉर विनय। बट उससे पहले गाड़ी में क्या क्या प्रॉब्लम थी मैं अभी कहना चाहता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो थ्रॉटल बॉडी रहता है ना, उसका अंदर कार्बन जमा हुआ था। मतलब वो फायर होके, मतलब वो मेरे को ठीक से नहीं मालूम, बट वो ऑरेंज कलर जैसा कुछ गिर रहा था। वो क्लीन करने के बाद मुझे लगता है मोस्टली कार्बन ही होगा, कार्बन जमा हुआ था। और सेंसर भी डिफेक्ट था है ना। इंजन का 4 वाल्व, उसका ऊपर एक गैसकेट लगा हुआ रहता है, वो गैसकेट भी फट चुका था, वो भी रिप्लेस कर ली। फिर ब्रेक कैलिपर, आगे का ब्रेक कैलिपर चेंज कर ली है। और ये फुटरेस्ट भी, वो यहाँ पे प्लेट रहता है ना, वो प्लेट चेंज कर दिया गया है। और पीछे का ब्रेक कैलिपर भी साफ़ कर दिया है स्क्रैप पेपर से क्लीन करके। और फिर क्लच लीवर यहाँ से कट चुका था, सो वो भी चेंज करके दिया है उन लोगों ने। और ऑयल चेंजिंग, ऑब्वियसली ऑयल चेंजिंग होता ही है। और एक बात ये कि एयर फिल्टर भी चेंज कर लिए। मिला कि कितना हुआ टोटल, मैं फ़ोटो डाल देता हूँ वीडियो पे। और कुछ चेंजेस नहीं किए, सिर्फ लास्ट में एक वॉशिंग करके दिया है, और वॉशिंग, क्लीनिंग और चेन लूबिंग भी करके देते हैं, बट वो फ्री में नहीं करके देते हैं, पैसे लेते हैं चेन लूबिंग के लिए। और कुछ नहीं, जस्ट काम बहुत अच्छी तरह से किए। और ओबीडी स्कैनिंग वगैरह वो कुछ रहता है ना, वो ओबीडी स्कैन, वो 2 टाइप के रहते हैं, ओबीडी स्कैन, वो भी स्कैन कर लिए। तो लिटिल बिट कॉस्टली, मतलब वो स्पेयर पार्ट्स भी जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स है, बजट फ्रेंडली है, उतना भी हाई कॉस्ट नहीं है, बजट फ्रेंडली है। बट मेरे को लगी थोड़ी बहुत कॉस्टली लगी मेरे को। पिछली वीडियो में मैं अंडर बेली लगाया हुआ था, अभी मैं अंडर बेली निकाला था क्योंकि वो ऑयल फिल्टर चेंज करने था, इसलिए ऑयल फिल्टर भी चेंज करना था, इसलिए वो अंडर बेली हटा दिया गया। मैं घर में ही हटा दिया था क्योंकि वहाँ पे प्रॉब्लम ना हो, इसलिए। इसी तरह से कीप सपोर्टिंग मी गाइस, और
please do subscribe to this channel and get bell icon on, also notification, and comment down below